अब हम अपनी गाड़ी को विंच करेंगे क्योंकि ये तो फंस चुकी है, स्टक हो चुकी है। अब हम विंच का इस्तेमाल करेंगे और अपनी हाइलैक्स पिकअप ऑफ रोड गाड़ी को रेस्क्यू करेंगे एसयूवी के साथ। अब हम अपनी लैंड क्रूज़र के ज़रिए अपनी हाइलैक्स को रेस्क्यू करेंगे। हमारी गाड़ी अब विंच के लिए पहुंच चुकी है। हमारी गाड़ी को इस वक्त विंच लग चुकी है। अब हम एसयूवी से अपनी हाइलैक्स को रेस्क्यू करेंगे और रेस्क्यू का ऑपरेशन शुरू कर लिया गया है।
देखने में ये बड़ा आसान लग रहा है विंच के ज़रिए से गाड़ी निकालना, लेकिन ये है बहुत मुश्किल काम। आगे से रोल बार इसका ज़मीन से टच हो चुका है। ये ना हो कि हाइलैक्स को पिकअप को रेस्क्यू करते करते हमारी रेस्क्यू करने वाली गाड़ी को ही रेस्क्यू हमें करना पड़ जाए। देखने में ये बहुत आसान लग रहा है, लेकिन कैमरा जस्टिफाई नहीं कर सकता। और सक्सेसफुली हमने अपनी हाइलैक्स को रेस्क्यू कर लिया अपनी एसयूवी की मदद से। फाइनली हमने अपनी गाड़ी को रेस्क्यू कर लिया अपनी एसयूवी रेस्क्यू गाड़ी से।
अब हम अपने नेक्स्ट ऑब्स्टेकल की तरफ रवां दवा हैं। अब हमारी गाड़ी फंस चुकी है, इसके रियर व्हील दोनों आज़ाद हो चुके हैं। ट्रैक्शन नहीं ले रही गाड़ी का, 4x4 पे एक्टिव नहीं हो रहा। हर मुमकिन कोशिश कर चुके हैं किसी तरह हमारी गाड़ी निकले, लेकिन हम नाकाम हैं। अब हम इसे विंच के ज़रिए ही ट्राई करेंगे निकालने की। अब हम अपनी गाड़ी को विंच से रेस्क्यू करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। और हमने अपनी ऑफ रोड गाड़ी को रेस्क्यू कर लिया है।
ये लग रहा बड़ा आसान है ऑब्स्टेकल, बट हाइट की वजह से गाड़ी स्लिप कर रही है।